हेलो दोस्तों, देख सकते हैं आप हमारे पास हीरो स्प्लेंडर प्लस BS6 बाइक आई थी, जो कि सेल्फ मारने पर काफ़ी आवाज़ कर रहा था सेल्फ इसका। तो आप देख सकते हैं हमने खोल करके इसका सेल्फ ठीक कर दिया गया है। बहुत ही आसानी से इसका जो सेल्फ है उसकी आवाज़ बिल्कुल ही ख़त्म कर दी गई है। तो पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।